एक जंगल में एक चिड़िया पेड़ पर घोंसला बनाकर अपने बच्चों के साथ रहती थी। वो हर रोज मीठे अंगूर गांव से लाती और अपने बच्चों को खिलाती थी। एक दिन बंदर अंगूर खिलाते हुए देख लिया। बंदर ने चिड़िया से अंगूर मांगा। चिड़िया ने जब मना किया तो बंदर सारे अंगूर लेकर भाग गया। अब वो हर रोज चिड़िया के मीठे अंगूर छीन लेता था। चिड़िया उसको सबक सिखाने को ठान लिया। अब वो मीठे की जगह खट्टे अंगूर लाने लगी। खट्टे अंगूर खाते ही बंदर गुस्से से लाल हो गया। अब वो पेड़ पर आना ही छोड़ दिया। चिड़िया ने अपनी समझदारी से बंदर को अच्छा सबक सिखाया। कहानी अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।